अगले दिन हम दोबारा कमर कसते हैं और सीधा कोटादू शहर की तरफ निकल जाते हैं। हमारे साथ एक मैकेनिक और इलेक्ट्रिशियन भी होता है और हम एक गाड़ी देखते हैं जो कि 11 मॉडल होती है और उसको चेक करने के बाद उसकी हालत भी हमें अच्छी नहीं लगती। उसको भी छोड़ने के बाद हम चले आते हैं और एक और गाड़ी देखते हैं जो कि कंडीशन वाइज काफी ज्यादा अच्छी होती है। एक टेस्ट ड्राइव लेने के बाद हम आखिरकार उस गाड़ी को पसंद ही कर लेते हैं। राशिद भाई इस गाड़ी को चेक करते हैं और आखिरकार इसको ओके करने के बाद हम इस गाड़ी को अपने घर ले ही आते हैं। बाकी ये गाड़ी आपको कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं।